यहाँ पे डिस्प्ले पे दे रखा है फर्स्ट की ब्लूटूथ स्पीकर। इसको 3 सेकंड कंटिन्यू प्रेस करेंगे तो ये लाइट ब्लिंक करेगी, जिससे कि आप ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट दे रखा है एक्सप्रेस फ्रीज, फास्ट कूलिंग के लिए होता है। नेक्स्ट दे रखा है फ्रीजर का टेम्परेचर सेट करने के लिए। इसमें मिनिमम टेम्परेचर -15 रहता है, मैक्सिमम -23 रहता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग उसको सेट कर सकते हैं। नॉर्मली -18 पे यूज़ करना होता है। नेक्स्ट रखा है फ्रिज का जो टेम्परेचर होता है 1 से स्टार्ट होकर 7 तक रहता है। 1 पे मैक्सिमम कूलिंग करेगा, 7 पे मिनिमम कूलिंग करेगा, 1 पे मैक्सिमम कूलिंग करेगा और 7 पे मिनिमम कूलिंग करेगा। नेक्स्ट दे रखा है कलर मोड चूज़ करने के लिए। नेक्स्ट दे रखा है वाईफाई को फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए। जब फ्रिज को वाईफाई से कनेक्ट कर लेंगे तो इसमें आप म्यूजिक सुन सकते हैं ब्लूटूथ कनेक्ट करके, और इसके कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं या फिर टेम्परेचर भी उसका चेंज कर सकते हैं। तो इसमें एक ऑटो मोड आता है जिसमें कि आप म्यूजिक के साथ साथ यहाँ पे म्यूजिक सेट करेंगे, उसके साथ साथ ही कलर अपने आप ही ऑटो मोड पे वो चेंज करता रहेगा।